अयोध्या में लगातार हो रही तेज बारिश के चलते तमाम जगहों पर जलभराव की स्थितियां पैदा हो गई हैं। अयोध्या के तमाम जगहों पर इस वक्त तेज बारिश की वजह से जल भराव हो गया है, जिससे तमाम लोगों को दिक्कतें हो रही हैं। हम इस वक्त राम मंदिर की रोड पर मौजूद हैं और राम मंदिर के सामने की जो सड़क है वहां पर भी जल भराव की स्थिति हो गई है और तमाम जो लोग हैं उनको खासी परेशानी हो रही है। तमाम जो भक्त हैं जो दर्शन करने के लिए राम मंदिर की तरफ जा रहे हैं उनको भी काफ़ी दिक्कतें पैदा हो गई हैं। फिलहाल तेज बारिश जो है वो लगातार कल रात से ही जारी है और अभी मौसम विभाग का ये अनुमान है कि अगले कुछ घंटों तक तेज बारिश इसी तरह से रहेगी और फिलहाल तमाम जगहों पर कुछ इसी तरह का नज़ारा देखने को मिल रहा है। कैमरामैन राम भारत के साथ विशाल रघुवंशी, जी मीडिया, अयोध्या।